के जानवर भी दिखाता हूँ। नाम क्या है आपका? आपका इंटरव्यू है लेकिन मेरा नाम क्या नाम है? शामिर है। ये भी सुरमा वाला है। सारी मेहनत भाई नहीं की होती है। नहीं, उधर उधर के जानवर की तस्वीर नहीं लो, उधर के ले लो, वो अगले साल यहाँ के ले लो, अगले साल के है ना वो। ये देखें क्रॉस है, लेकिन ये बहुत ही उधम चीज़ है। ये वीडियो में तो इतना बड़ा नहीं आ रहा है, अगर विजिट करें आप सुरमा वाला तो देखेगा बहुत बड़ा है। कैमरे में नहीं जानवर का साइज में सही पता लगता, सामने से अगर आके देखें तो ही सही पता लगेगा। ये बहुत बड़ा माशाल्लाह। खूबसूरत जानवर। वीडियो बन जाए ना सुकून से देखेंगे जानवर, मुझे देखे भी नहीं, वीडियो में देखा। ये देखो माशाल्लाह, बहुत ही कोई अनमोल जानवर है ये। गोल माशाल्लाह, उसकी शक्ल भी बहुत प्यारी सी मासूम सी है। फार्म के सबसे जाइंट बछड़े हैं ये काले दो, सबसे बड़े हैं ये थोड़ा छोटा है, जो इसकी बैक साइड पे उससे भी बड़ा है। इसको थोड़ा सा इधर करना है, इस वाले को, पहले वाले को। बड़ी घुस रहा है वो। नहीं हट रहा, चलो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो, हट गया हट गया। ये अब देखें आप दोनों को, ये बड़ा है सबसे माशाल्लाह। तो सामने से हटना, मूछ का दिखाए, बहुत ऊंचे, मेरी हाइट से कहीं ऊंचे हैं ये। ये इसका क्लियर लुक। ये आपको वीडियो में फिर भी इतना बड़ा नहीं लग रहा होगा, आप सामने से विजिट करें तो देखेगा। ठीक है, सारे जानवर जितने पॉसिबल थे, मतलब पॉसिबल क्या सब दिखा दिए मैंने वीडियो में। इंशाल्लाह नेक्स्ट फॉर्म में मिलते हैं आपसे, ठीक है। अल्लाह हाफ़िज़।